अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमी किचन से। आज मैं आपके लिए लाई हूं पफ पेस्ट्री शीट्स और उसके साथ मैं आपको उसके चिकन पैटीज भी बना के बताऊंगी। पफ पेस्ट्री शीट बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं, लेकिन उससे पहले आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन लाजमी दबाइएगा। आइए, 1 कप हमने ये मैदा लिया है। यही वाला 1 कप हम लोगों ने मैदा लिया है और यही 1 कप हम लोगों ने थोड़ा सा कम करके पानी लिया है। 1 टीस्पून जो है आप नमक ले लें, टीस्पून, और 1 टेबलस्पून आप शुगर ले लें। और ये हम लोगों ने मक्खन लिया हुआ है 1 प्याली। अब हम आपको बताते हैं। इसमें नमक, इसमें जो है चीनी और हाफ प्याली जो है ऑयल की हम लोगों ने। ये बड़े टेबलस्पून 2 हो गए। इन सबको मिक्स कर देना है। 2 टेबलस्पून ऑयल, इनको मिक्स कर लेना है। ये मिक्स करके आपने इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता डालना है। ये हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी था, क्योंकि 1 कप मैदा था। हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा जो है ये। अभी हमें इसको गूंद के हम लोगों ने तकरीबन 15 मिनट के लिए रेस्ट देना है। काउंटर पे रख के, अपना काउंटर साफ़ हुआ होना चाहिए आपका। उसको ऐसे ऐसे करें। थोड़ा सा ऑयल डाल लें ताकि आपके हाथों को चिपके ना। ये आप इसको थोड़ा सा लंबा करके यूँ, फिर थोड़ा सा लंबा करके यूँ, थोड़ा सा लंबा, थोड़ा सा करके ऐसे इसके अंदर से सारी तके। आपने 5 मिनट इस तरह करना है। उसके बाद 15 मिनट के लिए इसको रेस्ट दे देना। 15 मिनट बाद जब आपने रेस्ट दे दिया तो इसको इस रोटी की शक्ल में आप लंबाई में करें। इसको लंबी रोटी को करें। इसमें रोटी आपने लंबी बना ली तो थोड़ा सा आपने जो है मैदा डस्ट किया इसके ऊपर, फिर मक्खन लगाया। तो थोड़ा सा आपने मैदा डस्ट किया इसके ऊपर, तो इसके ऊपर ये आपने मक्खन जो आपने स्टर्ड किया हुआ था, ये बटर कद्दूकश किया हुआ था, ये ऊपर लगाया। फिर इस मक्खन लगाया अच्छी तरह। फिर इसको फोल्ड कर दिया इस तरह। फिर आपने थोड़ा सा खुश्क मैदा डाला, फिर फोल्ड कर दिया। इस सारी जगह पे आपने खुश्क मैदा डाल दिया। ठीक है। और ये मक्खन आपने इसमें आपने डालना है पूरा। पूरा आपने इसमें ये मक्खन डाल देना। असल में इसमें बटर का ही काम है ज़्यादातर, क्योंकि जो बटर में आप डालेंगे उससे ही जो है लेयर्स आएंगी। और पफ पेस्ट्री को बनाने के लिए बटर का बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा फिर आपने इसके ऊपर कर दिया मैदा।
ऐसे कर दिया इसको। इसको इसके ऊपर फोल्ड कर दिया। इसको इस तरह, ये आप 15 मिनट के लिए इसको रेस्ट दे दें, फिर हम दोबारा इसको करते हैं। 15 मिनट बाद निकालें आप रेफ्रिजरेटर से। आप सर्दियों में तो बाहर ही बेहतर है, फिर भी आप रेफ्रिजरेटर में रख लीजिएगा। इसको भी आपने रोटी की शक्ल देनी है। इसको हल्का हल्का आपने प्रेस करना ताकि जो आपने बटर अंदर डाला वो बाहर ना आए। रोटी बड़ी सी बना के आपने थोड़ा सा मैदा डस्ट करना है। बिल्कुल आपने हल्के हाथों से प्रेस करना है, आपने ज़ोर ज़ोर से नहीं करना क्योंकि आपने बटर डाला हुआ है जिसकी वजह से वो बाहर भी आ सकता है। फिर आपने इसकी इस तरह करना है, दोबारा दूसरा फोल्ड और ये तीसरा फोल्ड। तो ये आपने फिर 15 मिनट के लिए आपने फिर रेफ्रिजरेटर में रख लेना। 15 मिनट बाद फिर आपने इसको एक बड़ी सी रोटी बनानी है। ये हमने आपको 2 दफ़ा करके बता दिया है। 2 दफ़ा आपने ख़ुद करना है, कुल 4 दफ़ा आपने करना है। 15-15 मिनट के लिए रेफ्रिजरेटर में रखना है। हल्के हाथों से आपने ना इसको रोटी की शक्ल देनी है, हल्के हाथों से। अगर आप ज़्यादा इसको प्रेस करेंगे तो ये बटर जो हमने डाला हुआ है ये बाहर आ जाएगा। इस शीट की इतनी मोटाई होनी चाहिए, इतनी मोटी होनी चाहिए शीट। ठीक, अब आपके पास कोई है उसका कवर, ये जो है ढकना वगैरह हो जिसकी गुलाई हो, हम उससे कर लें। कटर है तो कटर से कर लें। इसके आप और मैंने चिकन लिया, इसमें थोड़ी बॉईल कर लिया चिकन। ये देखें 1 कप हाफ जो कप चिकन लिया ब्रेस्ट, थोड़ी सी मैंने बंद गोभी डाली इसमें। लेकिन इसको बॉईल करके चिकन पाउडर के साथ थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च जो है मोटी वाली लाल मिर्च पीसी 1 टीस्पून वो मिला के मैंने बॉईल कर लिया। आखिर में मैंने थोड़ी सी बंद गोभी डाल दी, आप चाहे गाजर डाल दी अपनी मर्ज़ी से। तो अब इसकी फिलिंग हम करते हैं। ये सारे आपने निकाल लेने इस तरह, और इसके ऊपर आप चिकन रख लें। आइंदा वाले टाइम पे मैं आपको इसकी और भी एक फीलिंग बताऊंगी जो मैदे और दूध से बनती है, मुख्तलिफ़ किस्म की। आहिस्ता आहिस्ता आपको इसी शीट से मैं चीज़ें बनाना बताऊंगी। ये भी आपकी इस्तेमाल हो जाएगी, इसको फोल्ड करके फिर आप कर दें। अभी आपने सबसे पहले इसे फोर्क से बंद कर दें।
हल्के हल्के फोक से कर लेना। ताकि इसमें भी एयर जा सके और ये अंदर से पकें। थोड़ी सी फिलिंग की, तो सबसे पहले आप इस तरह करें, इनमें आसानी, इनके किनारों पे थोड़ा थोड़ा पानी लगा दें। इस तरह आप सारी बना लें, ठीक है। इसके ऊपर से जो है आप, ये मैंने एक पतली सी ये काटी, ये आपने इसके ऊपर से लगा लेनी। आप देखते होंगे मुख्तलिफ जो है बेकरीज में इस तरह के बने होते हैं। इस तरह बना लें, कुछ इस तरह बना लें, कुछ हम लोग इसको बंद करके बना लेंगे। तो ये ऊपर ऊपर आप ये रख लें। इसको आप चाहे फोक से, अगर आपको वो आसानी रहे फोक से कर लें, चाहे आपको इस तरह करें इस तरह आसानी रहे। 2-3 ऊपर फोक के ये डाल दें। इस तरह ही आप सारे बना लें, बना के रखें। और थोड़ा सा हमने इसके ऊपर एग लगा लेना। ये भी ले लें। ये हमने इस तरह पैटिस बना के रखे हैं और हमने इस पर थोड़ा सा एग भी लगा दिया, ठीक है। आप थोड़ा थोड़ा जो है इसमें एग लगा दीजिएगा, तो ये ज़रा इसमें कलर भी आ जाता है, एक शाइनिंग सी आ जाती है। चाहे आप मिल्क लगा लें, चाहे आप एग लगा लें, ठीक है। बस इसको आप 20 मिनट्स के लिए जो है अपने ओवन में रखें। कुछ नहीं करती, चाय के लिए कुछ करती। देखिए व्यूअर्स, हमारे 20 मिनट में रेडी हो गए। अब हम डिश आउट करते हैं और आपको इसका दिखाते हैं। अभी बहुत हॉट है, इसलिए मैं आपको बताती हूँ। बंद करना, इधर से भी आपको तोड़ के बताते हैं। तो व्यूअर्स कैसे लगी आपको, व्यूअर्स फिर कैसे लगे आपको ये चिकन पैटिस। तो आप फिर ठीक है व्यूअर्स, आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो में फिर मैं हाजिर होंगी। लेकिन जाने से पहले आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन लाजमी दबाइएगा। अल्लाह हाफिज़।